साउंड आ रहा है, इसको क्लियर करना है अपने को। तो इसका हेड ब्लॉक हम ओपन कर दिए क्योंकि इसका हाइड्रोलिक प्रॉब्लम था मेन। तो ये देखिए इसका पिस्टन विस्टन भी बहुत ज़्यादा ख़राब स्थिति में है। तो हम इसका पिस्टन रिंग इसमें डालेंगे और पहले देखते हैं ब्लॉक सही है या नहीं। और इसका वाल वगैरह का प्ले बहुत ज़्यादा है तो इसका गाइड को हम चेंज करवाएंगे। और इसका सीट वीट में भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है तो सीट को भी लेथ में भेजते हैं, फिर चेकअप करवाते हैं उसको। अगर चलने लायक रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं, अगर ख़राब रहेगा तो सीट भी चेंज करेंगे। तो इसका काम करवाते हैं, पहले भेजते हैं लेथ के लिए। लेथ वर्क होकर आएगा उसके बाद देखते हैं आगे इसमें क्या करना है। और ठीक है, और इस साथ में NS200 का हेड है। इसका दोनों चारों वाल में बहुत ज़्यादा प्ले था, एक बस सही है, बाकी तीन में बहुत ज़्यादा प्ले है। तो इसको भी साथ में भेज देते हैं, ये भी बन के आएगा। तो हाइड्रोलिक लगाते हैं, उसके बाद इसका साउंड आपको हाइड्रोलिक के चेंज कर और करने का ही जो 5 के पिस्टन रिंग चेंज करने वाले हैं। काफ़ी पिस्टन वगैरह सही है, ठीक है। और सारे रिंग चेंज कर देंगे, मदद से हम इसको हाइड्रोलिक चेंज करते हैं बिना इंजन खोले। और इसका वाल नया डाल दिए हैं, ठीक है। और ये हेड को हमने इसका सीट बैठ गया था, सीट चेंज करवा दिए हैं और दोनों गाइड चेंज हुआ है, ठीक है। प्ले था बहुत ज़्यादा इससे, तो ये सब चीज़ फिट करते हैं। वाल भी जेन्युइन है, ठीक है, रॉयल एनफील्ड का, देख सकते हैं। तो पूरा इसको करते हैं उसके बाद, और इसका पार्ट्स क्या क्या लगा रहे हैं, कितना MRP का, उसको भी दिखा रहे हैं आपको। ये रहा हाइड्रोलिक, ठीक है। और इसके MRP देख सकते हैं 880 रुपये एक पीस का है। और ये रहा दूसरा वाला हाइड्रोलिक, ठीक है, ये भी 880 MRP का है। और पैकिंग है 197 रुपये का, और एक पैकिंग है 430 रुपये का, और एक पिस्टन रिंग है 550 रुपये का, ठीक है। स्टैंडर्ड साइज है ये। तो और ये है पुश रॉड किट है, 478 रुपये इसकी MRP है, ठीक है। इसे चेंज करेंगे क्योंकि इसका मत्था जो अंदर में रहता है वो ख़राब हो गया है, पुराना का आपको चेक करा। ये देखिए ये गड्ढा हो चुका है, दिख रहा है आपको। तो हम इसको नया डालेंगे। और इसका टॉप कवर ओरिंग 105 रुपये का है, इसे भी चेंज करेंगे। तो इसको पूरा फिट करते हैं, उसके बाद आपको इसका साउंड चेकअप करवाएंगे, कितना अच्छा आवाज़ आया कि क्या है, ये सब देख रहे हैं। ये सब को साफ़ करेंगे, ठीक है। और वो है एक्टिवा 6G का काम हो रहा है, उसमें भी जेन्युइन पार्ट डाल रहा है। हमारा काम चालू हो चुका है। लिक्विड गन का ऑयल डालेंगे और इंजेक्शन की मदद से हम हाइड्रोलिक में ऑयल इसमें भरेंगे, उसके बाद आपको फिट करते हैं इसमें, ठीक है। हमने इसमें डाल दिया है। हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और आपको नई जानकारी मैं देते रहूँगा। एक हो चुका है, ठीक है।
ठीक है, चेक हो गया। आसानी से लग जाता है। यहाँ तक अपना काम हो गया, हाइड्रोलिक फिट हो चुका है। ठीक है, आपको अच्छे से दिखाते हैं। ये देखिए हो गया है, और इसका पिन लगाते हैं। ये रहा पिन, कपड़ा देते हैं। दिक्कत हो जाए, ये फाइल दिखाना। तो हमारा दोनों पिन लग चुका है, और उसके बाद ये अपना ये है उसका सपोर्टर है, समझिए लॉक। ठीक है, इसे लगाने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, पर हो जाता है। इसकी मदद से हम लगाते हैं। एलन की पाना को हमने आधा हाफ काट रखा है, फिर धीरे धीरे लगाते हैं इसको। कभी मिलता है तो बनाते हैं, नहीं बस बंद करते हैं। रात की 11 बज गए और हमारा काम भी पूरा ओके हो चुका है। ये रहा बाइक, और चालू करके दिखाते हैं। ठीक है, एक सेल्फ में हो गया, और इसका साउंड सुनिए और आयल देखिए, इतना अच्छा से चल रहा है। साउंड कितना प्यारा लग रहा है, आप सुन सकते हैं।